ਲਾਜੀ ਕਾ ਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਲੱਭੋ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਖੂਨ ਚੂਸਿਆ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਭਰੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਰ ਸਾਡਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈ ਬੇਦਾਗ ਮੈਂ ਡਾਂਚੇ ਲਈ ਚੋਟ ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਰੁਪਈਏ ਦਾ ਰਵਾਂਦਾਰ ਕੱਢ ਦਿਓ ਸਾਡੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੂੰ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਢੀਂਡਸਾ ਜੀ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਐਸੀ ਮਾਣ ਮੱਤੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਸਾਨੂੰ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਸੀਨਾ ਚੌੜਾ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਲਈ ਖੜੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਸਾਫ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਾਡਾ ਹੀ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਸਾਫ ਹੈ ਇਕੱਲਾ ਦੂਜੇ ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਮੇਰੀ ਕੱਲ ਰਾਤ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇ ਉੱਪਰ ਡਿਬੇਟ ਦੇਖੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਚੈਟ ਹੋਈ ਸੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਨੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨੇ ਪੋਸਟ ਪਾਈ ਸੀ ਤਾਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵਾਲੇ ਬੁੜ ਕੁੱਠੇ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਹਿੰਦੇ ਬੀਬੀ ਭੋਗਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੈਂ ਭਰਾਵੋ ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਕਹਿਣਾ ਸਾਡੇ ਮੁੱਦੇ ਵੱਖਰੇ ਨੇ ਸਮਾਜ ਬਦਲ ਚੁੱਕਿਆ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਭੋਗਾਂ ਵਾਲੇ ਲੀਡਰ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਵੀਰੇ ਸਾਨੂੰ ਲੀਡਰ ਕੌਣ ਚਾਹੀਦਾ ਇਮਾਨਦਾਰ ਬੇਦਾਗ ਚਿੱਟਾ ਨਾ ਪਕਾਉਂਦਾ ਹੋਵੇ ਥਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਫਸਰਾਂ ਨਾਲ ਸੈਟਿੰਗ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਲੀਡਰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਮੁੱਦੇ ਕੀ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ ਮੁੱਢਲੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦੇਣਾ ਸਾਡੀਆਂ ਮੁੱਢਲੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਪਹਿਲ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ ਦੂਜੀ ਤੇ ਦੇਣੀਆਂ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਲਈ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਇਹ ਕੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ 15-15 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਹੋ ਜਾਓ ਦੱਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪਾਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਸੁਖਬੀਰ ਕਹਿੰਦਾ 15-15 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਦੇਣਾ ਦੂੰਗਾ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖਿਓ ਜਨਵਰੀ ਫਰਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਡੀਜ਼ਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰੇਟ ਘਟਾਇਆ ਨਾ ਉਹਦਾ 50,000 ਰੁਪਈਏ 50,000 ਕਰੋੜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਘਾਟਾ ਨਵਾਂ ਪੈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬੋਝ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸੋਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਮੁੱਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸੋਚਣ ਵਾਲੇ ਲੀਡਰ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੇ ਸੋਚਦੇ ਸਾਡੇ ਭੋਗਾਂ ਵਾਲੇ ਲੀਡਰ ਭੋਗਦਾ ਸੀ ਆਪੇ ਭਾਈ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਮਾਰ ਪਾਤੀ ਨਾ ਉਸ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪਿੰਡਾਂ ਵਾਲੇ ਰਲ ਕੇ ਸਾਂਭ ਲਾਂਗੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਲੇ ਮੁਹੱਲੇ ਵਾਲੇ ਰਲ ਕੇ ਸਾਂਭ ਲਾਂਗੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਭਰੋਸਾ ਦੇਣਾ ਹੁੰਦਾ ਧਰਵਾਸਾ ਦੇਣਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਸਾਂਭ ਲਾਂਗੇ ਮੇਰੀ ਪੋਸਟ ਉੱਪਰ ਮਨਤਾਰ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਤੇ ਭਾਈ ਕੁਲਤਾਰ ਬਰਾੜ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਕਮੈਂਟ ਕੀਤਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਵਿਚਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਪ੍ਰਾਪ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡਾ ਸਰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਨਾ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਲੋੜ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਵਾਲਾ ਬਾਗ ਬਣਾਤਾ ਤੁਸੀਂ ਕੋਟਕਪੂਰੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲਾਠੀ ਚਾਰਜ ਕੀਤਾ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਬੁਛਾੜਾਂ ਛੱਡੀਆਂ ਝੂਤ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਭੋਗਾਂ ਦੇ ਮੱਥੇ ਟੇਕਣਾ ਹੋਵੇ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਲੋੜ ਸਾਨੂੰ ਲੋੜ ਕੀ ਦੀ ਹੈ ਬੀਬਾ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਗੁਲਸ਼ਨ ਵਰਗੇ ਸਾਫ਼ ਕਿਰਦਾਰ ਵਾਲੇ ਲੀਡਰ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਸੋ ਵੀਰੋ ਗੱਲਾਂ ਬਹੁਤ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਸਮਾਂ ਬੜਾ ਹੈ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਫੇਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਿਰੋਧੀ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੈ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਕਰਦਾ ਸਾਫ਼ ਕਿਰਦਾਰ ਤੇ ਸਾਫ਼ ਦਾਮਨ ਤੇ ਲੰਮੀ ਸੋਚ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਡਿਬੇਟ ਕੋ ਰੌਲਾ ਪਾਉਣ ਵਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੇ ਬਹਿ ਕੇ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਲੈਣ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵੀ ਗੱਲ ਤੇ ਝੂਠੇ ਕਰ ਦੇਣਗੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹਾਰ ਮੰਨ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜਾ ਨੀਵਾ ਹੋ ਕੇ ਆਊਂਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਮੇਰਾ ਚੈਲੰਜ ਜੇ ਕਿਸੇ ਵਿੱਚ ਦਮ ਹੈ ਤਾਂ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰ ਮੇਰਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਨਾਰਾ ਹੈ ਵੀ ਸਾਫ਼ ਦਮਨ ਸਾਫ਼ ਲੀਡਰ ਸਿਰਫ ਸਾਡਾ ਕੱਲਿਆਂ ਦਾ ਸੋ ਬਾਕੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਲਾਇੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿਕਟਾਂ ਦੀ ਵੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਲੇਟ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਦੂਜਿਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ੋਰਾਂ 'ਤੇ ਹੈ ਪਰ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਾਂ ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਵਰਕਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ 4-4 ਵਰਗਾ ਹੋ ਜਾਓ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਾਡਾ ਦਿਨ 18 ਘੰਟਿਆਂ ਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਬੀਬਾ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ ਕੋਈ ਦੱਸਣ ਦੀ ਬਹੁਤੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੂੜ ਪ੍ਰਚਾਰ ਹੈ ਭਰਾਵੋ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਟੀਵੀ ਔਨ ਕਰ ਲਓ ਤੇ 24 ਘੰਟੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਹੀ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦਾ ਟੀਵੀਆਂ 'ਤੇ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਬੰਦਾ ਬੈਠਦਾ ਤਾਂ ਪ੍ਰਚਾਰ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਲੀਡਰਾਂ ਨਾਲ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਛੱਡੇ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਖ ਖਾਣ ਕਰਨੀ ਉਹ ਸਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖੋਖਲਾ ਕਰਤਾ ਸੋ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜੇ ਅਸੀਂ ਭਵਿੱਖ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਬੀਬਾ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਗੁਲਸ਼ਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਉਹ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਕੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜਣਾ ਪੈਣਾ ਹੈ ਸੋ ਮੈਂ ਇਸੇ ਆਸ ਤੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਆ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਸਮਾਪਤ ਕਰਦਾ ਸੋ ਅੱਗੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜਲਦੀ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ ਅਗਲਾ ਸਟੇਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਜੀ ਦੇਣਗੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਲਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਲੱਖਾ ਜੀ ਨੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਬੈਠੇ ਆ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਮਾਫ਼ੀ ਵੀ ਮੰਗਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁੜੀਆਂ ਕੁਰਸੀਆਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀਆਂ ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਂ ਨਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋਇਆ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਾਬਕਾ MLA ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਗੱਤੀਆਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਰੱਖਣਗੇ ਜੀ ਸਾਬਕਾ MLA ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਰਤੀਆ
बहुत ईमान ते सम्मान दे भारतीय जनता पार्टी श्रोमणी अकाली दल संयुक्त अते पंजाब लोक कांग्रेस के सांझे उम्मीदवार बीबी परमजीत कौर जी गुलशन मंच ते विराजमान सारिया ही पार्टिया के बहुत ही सन्मानित नेतागण मेरे सामने बैठे तीनों पार्टिया के बहुत ही सत्कारयोग कार्यकर्ता साथियों मैं तुहाडे दरम्यान रविंदर सिंह बलियाला मैं पिछली विधानसभा दे विच हरियाणे तो MLA सी ते हुण मैं भारतीय जनता पार्टी हरियाणा प्रदेश का सैक्रेटरी हाँ। मैं तुहानूं एक होर भी गल तुहाडे नाल सांझी करना चाहुंदा है कि जदों मैं बनिया सी तां मैं इंडियन नैशनल लोकदल पार्टी जिहड़ी चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी की पार्टी है मैं उस पार्टी तो बनिया सी। पांच साल मैं साडे मुख्यमंत्री आदरणी श्री मनोहर लाल जी खट्टर भारतीय जनता पार्टी के जो मुख्यमंत्री हरियाणे दे विच उन्हां दी कारगुजारी देखी उन्हां दा काम करन दा तरीका देखिया उन्हां दी ईमानदारी देखी उन्होंने किस तरह जिहड़ा समाज दे विच सब तो लास्ट दे विच जिहड़ा व्यक्ति खड़ा है उस नूं आपां किवें सहूलतां दे सकते हैं। जदों मैं उन्हां दी कारगुजारी देखी ते उस तो प्रभावित हो के मैं भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की। साथियों किसे टाइम असीं भी हरियाणा दे विच इह कहिंदे हुंदे सी यार हरियाणा ते भारतीय जनता पार्टी थोनू भी बड़ा अजीब लगता होगा तुसी पहला साझेदारी दे विच सरकार जरूर देखी है भारतीय जनता पार्टी जिहड़ा भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता है भारतीय जनता पार्टी का जिहड़ा लीडर है सब तो पहली उहदी पछाण है कि बहुत ईमानदारी नाल ते मेहनत नाल ते तनदेही नाल लोकां दा काम करदा है ते उहनां दे नाल खड़ा होण दा काम करदा है। पर उहनां दी मजबूरी इक इह सी कि तुसी सांझी सरकार देखी है ते जिवें हुण तुहाडे सामने बहुत ही सत्कारयोग मास्टर मोहन लाल जी शर्मा दस रहे सी कि उह किस तरह दा बर्ताव करदे सी जिहड़े उस टाइम उहनां दे सांझे लीडर सीगे जिन्हां जिहड़े सरकार दे विच आगू सी उह चाह के भी उहनां कुछ नहीं कर सके जिन्ना वो कर सकते हुण जिहड़ियां पार्टियां तीन पार्टियां इकट्ठियां होईयां जित तक मैं महसूस करदा है कि तुसी पंजाब दे विच अकाली दल पंथ के नाम से वोट मंगता रहा पंथ नूं वोट देनी है ते असलियत दे विच जिहड़े सही पंथ के आगू सी ते जिहड़े सही पंथ नूं मन्नण वाले सी उहनां ने बिल्कुल निरोल खड़े हो के कि इह जिहड़ियां लोक गलतियां करदे है ये जड़े लोग ड्रामे करते हैं सिर्फ पंथ के नाते वोटा ही मंगते हैं लेकिन सही पंथ नूं नहीं दिलों मनते उन्हां तो दूर हट के जड़े असलियत सी जड़ी पंथ नूं अगे लिआउण दा काम कीता ते अकाली दल संयुक्त बनाया। साथियों ऐसे तरह ही एक अज मुल्क नूं जरूरत की है अज पंजाब नूं जरूरत की है सिक्योरिटी की जरूरत है अज समाज नूं किस तरह की जरूरत है पंजाब नूं किस तरह की जरूरत है तुहानूं पता है कि पंजाब दे विच बहुत ज्यादा समस्या कहण नूं बड़ा कुछ है लेकिन जिहड़ी सब तो वड्डी समस्या साडे सामने जे नशे की समस्या है जां होर विकास की समस्या वह तो है उस तो वड्डी समस्या साडे सामने सिक्योरिटी की समस्या खड़ी हो गई है। जिहड़े हुण तुहाडी मौजूदा सरकार है उन्हां दे जिहड़े लीडर है वह किस तरह जाके साडे दुश्मन देशों के लीडरां नाल उन्हां दे जिहड़े अफसर है आर्मी के अफसर उन्हां नाल किस तरह मिलदे किस तरह जफ्फियां पाउंदे है। साडा जिहड़ा बॉर्डर है वह लगभग 600 किलोमीटर पंजाब का बॉर्डर लगता है ते ओ जिहड़ा मुल्क है ओ पंजाब दे विच पहला वाली स्थिति जिवें तुसी देख चुके हैं वह आपां नूं पता है कि उहो जिहे हालात पैदा करना चाहुंदा है। इस करके बहुत ही सत्कारयोग कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने भी मोदी जी दे नाल जाण दा रस्ता चुनिया कि जे अज देश नूं कोई सिक्योरिटी दे सकदा तां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी दे सकदा है। साथियों एक गल मैं तुहाडे नाल जिहड़ी हरियाणा दी तरक्की दी जरूर गल करना चाहूंगा उस तो बाद मैं अपनी वाणी नूं विराम देऊंगा तुहाडे कोल ही रहना है एक महीना फिर होर गल्लां दसांगे तुहानूं कि अज हरियाणे दे विच भारतीय जनता पार्टी दी निरोल सरकार है 2700 रुपया पेंशन मिलती है ते पहली 7 तरीक तो पहलां मिल जांदी है एक बजुर्ग नूं। आपां जाके देखदे हुंदे सी अपने रिश्तेदार कोई बाहर गए हुए है ना तां कहिंदे नहीं उत्थे 5 मिंट च पुलिस आ जांदी है तुसीं सुणिआ होणा तुहाडे रिश्तेदार बाहर अज 630 गड्डियां
हरियाणा सरकार ने लिया तो 5 मिनट के बिल्च पुलिस आ जाती है बड़िया गड्डिया इनोवा लिया उस तरह के हालात है पिंड पैसे लाने जगह नहीं गई एन घर घर जड़िया गरीबा दलिया वह भी पक्या की हुई है शमशान घाटा दिए पूरी चार दुआरी है वह पक्की की हुई है होर बड़े इन्ने ज्यादा काम है ना जिमें हस्पताल है जे 10-10 किलोमीटर के कॉलेज खोले हुए हैं जी 10-10 किलोमीटर मैंने तो लगता नहीं भी 1947 तो बाद कोई पंजाब के कोई गवर्नमेंट कॉलेज बनया हुआ है बस अड्डे तो कॉलेज तक लैके जाती है फिर कॉलेज तो वापस लैके आती है हर जिले के मेडिकल कॉलेज खोलिया गया इस तरह का जरा केंद्र के नरेंद्र मोदी जी ने जो विकास किया है उस की छवि है जी हरियाणे के भी आई है तो उन्होंने भी जब तुहाडे पंजाब की सरकार को भी ये गल हम तुम दसना चाहवागे असी कि उन्होंने जीडिया स्कीम है वो लागू ये जान के नहीं कर रहे हैं तो जो नरोल सरकार आऊगी तो सारिया स्कीम लागू होनगियां मैं तो तुम्हें एक ही बेनती करना है कि जिमें मेरे तो पहला बोलने वाले बुलारे भी कह रहे थे कि बीबी परमजीत कौर जी गुलशन पहला भी तुहाडी सेवा कर चुके हैं मेरे नालों ज़्यादा तुहानू पता है इन्हां बारे इन्हां दी शख्सियत बारे ज़्यादा पता है कि किसी तरह का कोई दाग नहीं कोई कदे कोई भ्रष्टाचार नहीं तो हमेशा लोगों के नाल खड़े हुए है आ जिहड़ी भोगां दी भी गल कर रहे सीगे अपने प्रधान जी ये भी है कि लोग सिर्फ की है कि अजकल लीडर आपदे आप नौटंकीबाजी करके वोटा लेने चाहते हैं भी किसी रेहड़ी ते खड़ गए कदे जाके किसी कोल्लू ते खड़ गए कुछ सिर्फ ये काम है कि लीडरों का काम है कि विकास करना जो विधानसभा के विच जां लोक सभा के विच उत्थे जिहड़े सही मुद्दे है उन्होंने चकना ते किवें पब्लिक की किवें सेवा हो सकती है जिहड़ियां पब्लिक दियां सहूलतां उन्होंने किवें अगे वधाया जा सकता है कोई तकलीफा उन्होंने किवें दूर किया जा सकता है इस तरह के जिहड़े काम होंदे है वह MLA जां MP दे काम होंदे है सिर्फ ड्रामेबाजी करनी नहीं हुंदी अज दे जिहड़े तुहाडे CM है वह कहिंदा जी मैं तां जी अपना बंदर किला भी खेड लैंदा है कदे कहिंदा जी मैं तां आ भी है जिहड़ा कुछ भी कहिंदे मैं तां उही है तो इस करके की है भी इन्हां नौटंकीबाजियों तो दूर रह के जिहड़ा सही असलीयत दे विच ये तीनों पार्टियां किसी ना किसी सही मुद्दे ते बनिया हुई पार्टियां तो इन्हां नूं तुसीं अगे लिआउण दा काम करो तो सांझे उम्मीदवार बीबी परमजीत कौर जी गुलशन उन्हां दे जिन्ने भी अपने कार्यकर्ता साथी बैठे है तुसीं थोड़े नहीं गए तुसीं बहुत ज़्यादा संख्या दे विच आए इन्ने शॉर्ट नोटिस दे विच ते तुसीं जे एक एक बंदा कहिंदे कहिंदे ना भी एक एक बंदा की है कि 10-10 नूं भी अज ही जाके जे गल करूगा जोड़ूगा तो फिर वह अगे एक चेयर बनती जाऊगी तो मैनूं पूरा विश्वास है कि यह सीट आपां 101% जितांगे मैं भारतीय जनता पार्टी के जिहड़े साडे इत्थों दे कार्यकर्ता साथी है मैं उन्हां नूं उचेचे तौर पर जरूर कहना चाहूँगा उन्हां नूं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि पहला जो तुसीं हुंदे सीगे तुसीं पिछली सीट पर बैठे हुंदे सीगे अगली सीट पर होंगे सी अकाली दल बादल वाले होंगे सी आज की है ये नहीं सोचना कि उम्मीदवारता जी चलो जी संयुक्त अकाली दल दी है या कोई जिसे दूजे हलके च है उम्मीदवारता जी पंजाब लोक कांग्रेस का उम्मीदवार की है भारतीय जनता पार्टी का पहला है क्योंकि अगली सीट पर जी भारतीय जनता पार्टी है बीबी परमजीत कौर गुलशन जी इतों जित के जाऊगी तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनूगी इस करके अपने अपना जिहड़ा काम है वो इन्हां नालों भी ज्यादा है क्योंकि मैं पिछले लगभग 1 महीने तो समाणे दे विच भारतीय जनता पार्टी वालों मेरी उत्थे ड्यूटी लगी हुई सी हरियाणे के जिहड़े कुछ वर्कर साहिबान है उन्हां दी ड्यूटी लगी हुई है तो मैं उत्थे देखिया कि हर आदमी है जिहड़ा शहरां दे विच खास करके है वह नरेंद्र मोदी जी दी नीतियां तो प्रभावित है तो शहरों के खास करके की है कि जिहड़े नरेंद्र मोदी जी ने काम किए उन्हां तो प्रभावित हो सानू कहिंदे जी समाणे की सीट भारतीय जनता पार्टी नूं दिओ कोई कहिंदा जी इत्थों दी सीट है जिहड़ी भारतीय जनता पार्टी नूं दिओ तो 117 ते भारतीय जनता पार्टी नूं मिल नहीं सी सकदियां इस करके बीबी परमजीत कौर गुलशन भी भारतीय जनता पार्टी की ही कैंडीडेट है इस करके भारतीय जनता पार्टी वाले जिहड़े मेरे साथी है जिहड़े मेरे वर्कर साहिबान है मैं उन्होंने विशेष तौर पर रिक्वेस्ट करूंगा कि साढ़े उधर हरियाणे के जिहड़े होर भी लीडर है जे जो पंजाब के सीनियर लीडर है वह भी तुम्हें इतने रिक्वेस्ट करके जाएंगे कि अपनी जिम्मेवारी इन्हां नालों भी ज़्यादा बनती है इन्नी गल कहिंदा होया मैं तुहाडा सारिआं दा बहुत बहुत धन्नवाद करदा तो मैं बीबी परमजीत कौर गुलशन ते तुहाडे होर जिन्हें भी लीडर साहिबान उन्होंने मैं जो पहला मास्टर जी बधाई दे के गाऊ बधाई दिंदा कि यह सीट है जिहड़ी आपां 100% जितांगे बशर्ते कि सारे पूरा जोर लगा दिए बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद MLA साहब बड़े विस्तार दे नाल तुसी अपने विचार साझे कीते है हुण मैं बेनती करदा भारतीय जनता पार्टी के जिला प्रधान दुर्गेश शर्मा जी वो तुहाडे नाल अपने विचार साझे रखणगे दुर्गेश शर्मा जी
सन्मानित मंच ते मेरे सामने बैठे भारतीय जनता पार्टी पंजाब लोक कांग्रेस ते शिरोमणी अकाली दल संयुक्त दे होनहार वर्कर ते साड़ी पार्टी की रीढ़ की हड्डी अज अपने लिए बहुत ही खुशी का दिन है कि साढ़े जैतो तो जी साढ़े अलायंस अपना पार्टनर है सरदार सुखदेव सिंह ढींसा सिंह ढींसा जी ने साढ़े अजमाए हुए फरीदकोट जिले तो मैंबर पार्लीमेंट रहे बहुत ही मनी परमनी शख्सियत लोगों के हमदर्द के लोगों के बीच विचरण वाले एडा वड्डा हलका होने के बावजूद हरेक नूं परसनली जानते हैं उन्होंने अज इतों विधानसभा की सीट लड़न वास्ते भेजे है ये साढ़े बिचों ही है तो मैं इन्होंने विश्वास दवाना इन्हों का ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की कारगुजारी बारे मेरे वीर MLA साहब जिहड़े हरियाणे तो आए हैं उन्होंने दस ही दिता है कि भारतीय जनता पार्टी लोगों के काम करके खुश होंदी है ना कि अपने ढिड भर के जिवें दूसरे लीडर अपनियां तिजोरियां भरन च लगे रहिंदे है भारतीय जनता पार्टी ने हरियाणे नूं कितना विकसित किया मेरे जिहड़े दोस्त वीर है इत्थे तुहानूं हुणे दस के गए है जिवें पंजाब दे विच इक खौफ दा माहौल चल रहा है पंजाब दे बच्चे इत्थों पढ़ाई लई बाहर जा रहे हैं बेरोजगारी करके पंजाब दे विच गुंडा राज चल रहा है ये सारे तो साडी जिहड़ी भारतीय जनता पार्टी ने एक मॉडल स्टेट वजो यूपी नूं विकसित किया है जिहड़ा सारिआं दे सामने है जे तुसीं इन्हां सारिआं चीज़ां तों मुक्ति चाहुंदे हो तो मैं तुहानूं सारिआं नूं हथ बन्ह के बेनती करदा कि बीबा परमजीत कौर गुलशन नूं इत्थों आपां जिता के भेजिए ਤਾਂ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਵੀ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਪੰਜਾਬ ਬਣ ਸਕੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਵਾਉਂਦਾ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹਰ ਕਾਰਜਕਰਤਾ ਖੁਦ ਬੀਬੀ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਗੁਲਸ਼ਨ ਬਣ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਲੜੂਗਾ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 100% ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਤਾ ਕੇ ਭੇਜੂਗਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਨਾ ਲੈਂਦਾ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਤਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜੀਏ ਧੰਨਵਾਦ ਜੈ ਹਿੰਦ बहुत बहुत धन्यवाद जिला प्रधान जी थोड़ा बहुत बहुत धन्यवाद मैं बेनती करता साढ़े संयुक्त मोर्चा अकाली दल के जिला प्रधान और दो मिनट लिए थोड़ी हाजिरी हम मैं बेनती करता सारे ने पहले तो गज गज के फतेह का जवाब देना क्योंकि बीबी परमजीत कौर की गुलशन वो थोड़े तो अपने विचार साझे करेंगे बोले ਬੀਬੀ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਜੀ ਗੁਲਸ਼ਨ ਮੰਚ ਤੇ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸੰਯੁਕਤ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਰਦਾਰ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਔਲਕ ਮੰਚ 'ਤੇ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਸਮੁੱਚੀ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਰਜਾ ਬਦਰਜਾ ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹੋਏ ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭਰਾ ਭੈਣਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੌਜਵਾਨ ਫਤਿਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਹੱਥ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਾਫ਼ੀ ਲੇਟ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ 2 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਪਰ ਅਸੀਂ ਕਾਫ਼ੀ ਲੇਟ ਹੋਏ ਇਹਦਾ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਸ਼ੁਭ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂਆਂ ਤੋਂ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲੈਣੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਹਿਬ ਤਖ਼ਤ 'ਤੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਉੱਥੋਂ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲਈ ਫਿਰ ਜੈਤੋਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲਈ ਫਿਰ ਗਊਸ਼ਾਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ ਉੱਥੋਂ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲਈ ਫਿਰ ਰਾਧਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮੰਦਰ ਗਏ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲਈ ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹੋਏ ਲੇਟ ਹੋ ਗਏ ਸੋ ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਦੀ ਹਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਅਸੀਂ ਲੇਟ ਹੋ ਗਏ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਘਰਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਹੈ ਮੇਰਾ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੈਂ ਲੰਬਾ ਨਹੀਂ ਜਾਊਂਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਬੈਠੇ ਹੈ ਸੋ ਮੈਂ ਤਾਂ 2-4 ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਨੀਆਂ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ
ਤਿੰਨਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦਾ, ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਦਾ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਸ਼ਵਨੀ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਦਾ ਔਰ ਸਾਡੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸੰਯੁਕਤ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਢੀਂਡਸਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਲੋਕ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਕਾਬਲ ਸਮਝਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਦਿੱਤਾ। ਮੇਰੇ ਲਈ ਇਹ ਇਲਾਕਾ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ, ਇਹ ਪਿੰਡਾਂ, ਇਹ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਕੋਈ ਨਵੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਮੈਂ ਇਸ ਹਲਕੇ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਲਈ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਭਾਵੇਂ ਚੋਣ ਸੀ ਚਾਰ ਹਲਕਿਆਂ ਦੀ, ਮੈਂ ਬਸੀ ਪਠਾਣਾ ਵੀ ਚੋਣ ਲੜ ਸਕਦੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਦਿਹਾਤੀ ਬਠਿੰਡਾ ਵੀ ਚੋਣ ਲੜ ਸਕਦੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਪੁੱਛੋ ਵੀ ਚੋਣ ਲੜ ਸਕਦੀ ਸੀ, ਪਰ ਮੈਂ ਜੈਤੋ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਚੁਣਿਆ? ਮੈਂ ਜੈਤੋ ਨੂੰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਚੁਣਿਆ ਕਿ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗੀ। ਮੇਰੇ ਸਵਰਗਵਾਸੀ ਪਿਤਾ ਸਰਦਾਰ ਧੰਨਾ ਸਿੰਘ ਗੁਲਸ਼ਨ 9 ਸਾਲ ਦੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੈਤੋ ਦਾ ਮੋਰਚਾ ਲੱਗਿਆ, ਬੜੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਰਹੇ ਸੀ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 9 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸੇ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਉਹ ਜੇਲ੍ਹ ਗਏ ਮਾਸਟਰ ਤਾਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਖੜਕ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਔਰ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੇ। ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਬੜੇ ਤਸੀਹੇ ਹੋਏ, ਪਰ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟੇ, ਦੇਸ਼ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਿੱਤੀ। ਇਹ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਜੈਤੋ ਦਾ ਹਲਕਾ, ਇਹ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਆਈ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਬਤੌਰ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਔਰ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚੋਂ ਮਿਲਿਆ ਉਹਦਾ ਲਗਭਗ 2,31,00,00 ਅਤੇ 74,000 ਰੁਪਈਆ ਮੈਂ ਇਸ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਟੈਂਕੀਆਂ, ਇਸ ਗਲੀਆਂ ਨਾਲੀਆਂ, ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਆ ਸਾਹਮਣੇ ਰਾਮਲੀਲਾ ਗਰਾਊਂਡ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਫਰਸ਼ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਬੜਾ ਔਖੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਰਾਮਲੀਲਾ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। 5,00,000 ਰੁਪਈਆ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਔਰ ਅੱਜ ਵੀ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇੱਥੇ ਪੱਥਰ ਲੱਗਿਆ ਵਾ ਹੋਣਾ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਇਹ ਮੈਂ ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬਣਦੀ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਅਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਬਾਕੀ ਕੰਮ ਗਿਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਲਿਸਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਵੇਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਸੀ, ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ, ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਕੰਮ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਕਰੋੜਾਂ ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਈਆ ਜੇ ਮੈਂ ਗਿਣ ਲੱਗਾ ਤਾਂ ਬੜਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗੂਗਾ। ਸੋ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਆਈ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਤਾਕਤ ਹਾਸਿਲ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾਂ ਪੈਸਾ ਕਮਾਉਣ ਲਈ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ 5 ਸਾਲ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕੋਈ ਅਲਾਂਭਾ ਨਹੀਂ ਦਵਾਇਆ, ਕੋਈ ਦਾਗ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦਿੱਤਾ। ਜੋ ਸੇਵਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਦਿੱਤੀ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ 100 ਤੋਂ 20, 129, 30, 31 ਦੇ ਤਕਰੀਬਨ ਸਵਾਲ ਕੀਤੇ, 28, 29 ਬਹਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਸੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਮੈਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਠਾਈਆਂ। ਕਈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਰੇਲਾਂ ਦੇ ਠਹਿਰਾ ਕਰਾਏ, ਮਾਡਲ ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਬਣਵਾਏ, ਬੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਮੈਂ। ਸੋ ਇਹ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਵੀ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿਵਾਉਣੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿਓਗੇ, ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ, ਤਨਦੇਹੀ ਨਾਲ, ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੂੰਗੀ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਆਈ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੋਈ ਤਾਕਤ ਹਾਸਿਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਪੈਸਾ ਕਮਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਵੀ ਐਲਾਨ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਤਨਖਾਹ ਦਾ, ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ 1 ਰੁਪਈਆ ਲੈਂਦੇ ਸੀ ਨਾ, ਮੈਂ ਆਪਦੀ ਤਨਖਾਹ 'ਚੋਂ 1 ਰੁਪਈਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਊਂਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਸੋ ਉਹ ਤਨਖਾਹ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੇਖੇ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਵੱਡੀ ਭਾਗਯ ਸਮਝੂੰਗੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਤਨਖਾਹ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਵਾਸਤੇ ਲੱਗੇ, ਨਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵੇ। ਸੋ ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿਵਾਉਣੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ 1 ਰੁਪਈਆ ਵੀ ਆਪਣੀ ਤਨਖਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿਓਗੇ ਨਹੀਂ ਲਊਂਗੀ।
इनियां बेनती करती हुई थोड़ा तो सारे का एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद सारी समुची जथेबंदी का। और मैं आस करती हाँ कि सारी जथेबंदी क्योंकि ये इलेक्शन ये चोन ये सफलता ये कामयाबी मेरी नहीं ये थोड़ी है ये थोड़ी सारी है क्योंकि ये जो तुम जित के झोली च पाओगे तो ये नरेंद्र मोदी जी की झोली के जानी है तो पंजाब के जी पोल्यूशन सरकार है वह बनूगी तो फिर तुम देखोगे कि किस तरह विकास के काम हो गए। आप अज वो गल् नहीं कर रही क्योंकि समा पहले ही बहुत हो गया सो किसी वेले समा मिलेगा हूँ मैं थोड़े तो बच्चे ही विचरती रहना है असी अगों की करना है बहुत थोड़े दिनों के भी सा मैनीफेस्टो बन रहा है वो तो सारा पता लगेगा कि पंजाब की तरक्की वास्ते पंजाब के विकास वास्ते पंजाब के भाईचारक सांझ नूं कायम रखने वास्ते साडा एजेंडा की है वो सारा तुहाडे सामने आऊगा आने वाले समय के असीं तुहानूं दसांगे भी। सारिआं दा बहुत बहुत धन्यवाद वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरू की फतह। बहुत बहुत धन्यवाद बीबी परमजीत कौर जी गोछन सारे दो मिनट लिए है बेनती भी दो मिनट लिए एक बार मैं दो किनारे लोड़ा है किसी गज बज के जवाब दे जा बीबी परमजीत कौर जी गोछन जिंदाबाद बीबी आईया हुई संगतों का साडे जिला प्रधान रणजीत सिंह जी चेयरमैन तो तुहाडा सारा का बीबी परमजीत कौर जी ने इलेक्शन के दफ्तर का उद्घाटन करने पहुंचे बीजेपी के जिला प्रधान साहब सारे वर्कर साहबान सारे नगर तो जिन्हें भी वर्कर सारे थोड़े सदे से पहुंचे है सारे शहर वासियों का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता है क्योंकि असं रात ही बीबी समय लाने शुरू किए टाइम बहुत थोड़ा सगा बहुत ज़्यादा संघ जी मिंजनी समझ पहुंची उठे सारिया का ही धन्यवाद करता है। बाकी बीबी जी का जरा है सुभाव तुम सारा ने पहले वरते हैं अपना मैं भी बहुत वरते हैं मेरा जरा संयुक्त अकाली दल बनाने का साडा कारण मेन की सी मेन बीबी जी ने मैं गल की अभी पहला अस्तीफा दिता है चलो छोड़ो आप इतने हूँ जी चंकी सोच वाले का कोई थान ही नहीं बच्चे अकाली दल जरा रेता बेचने वाले का चिट्टा बेचने वाले का अकाली दल है कला वो सारे तो तंग आके असं यह जरा अकाली दल छड़ के ढींसा साहब ने अकाली दल बनाने की लड़ पई इतों तक के साथ गुरद्वारा साहबान भी नहीं छे उन्होंने भी खाने लग गए थे हम तो यह परमात्मा इन्होंने समर्थ वर्षे पता नहीं इन्होंने किमें निबड़ने देखो तुम फिर 70-80 सीटों तो अगर 15-16 तो ये 15-16 तो इतने वो नहीं मिलनी है इन्होंने इन्होंने परमात्मा भी बहुत गुरु घर भी बहुत धोखा किया तो लोगों करना ही करना सी माफिया कितों आया अज चलो तो ढंग सन तो कहना कहना आम सारा का गल की उन्हें 2008 तो बाद माफ गया रेता माफ गया चिट्टा माफ गया शराब माफ गया मतलब जमीन के घबड़ा का माफ गया सारा ही ये साढ़े सरकार योग बादल साहब जी उन्होंने इन्होंने शुरू किया माफ गया जरा पहला कोई नहीं जानता सीते बीबी जी का पार्लीमेंट का इलेक्शन आया शुरू होया इन्होंने की किया जी रेता लिया के ढेर ला के बेचने शुरू करते बाजे खाने टिप्पू बना लिया इतने बगराड़ी बना लिया तो सारिया दुकानों यह कहता भी कोई रेता नहीं बेचूगा सारे सातों अगला कोई 2 क्विंटल रेता लेंदा नाल 1 क्विंटल बजरी लेंदा चार 4 गट्टे सीमेंट लेंदा तो इन्हों का जमें ही साडा आर्डर ही करता तुम बेच ही नहीं सकते आ बीबी जी कहते डीसी ने फोन किया SSP ने फोन किया सारे चुकाए इन्होंने ये सट लेंगे तो मार्केट कमेटी के ढेर ला के उसे मोटर साढ़े सी अपनी मार्केट कमेटी की पानी छटो तो पानी भी भावें भारा बजे इन्ना इन्होंने गंद पाया सी परमात्मा ने उन्होंने दुख किया है परमात्मा आशद उन्हें जोड़ा हूँ अकाली दल है साड़ा संयुक्त अकाली दल है वो असी साडा बंदा यहोजा कोई नहीं गया जिन्हें भी साढ़े हूँ तक कैंडेट है जिन्होंने 15-16 टिकटा दिखाई बहुत सोच समझ के दिखाई गांह में भी असं विश्वास दवाने जो कोई भी क्रम है कोई भी चीज़ है जी जे असी सेंटर के नाल नहीं तालमेल रखा तो कुछ नहीं मिलना हम पहला रखे ने दिता से अंकड़ा वो ए नहीं गया चलो तेल घट करता तो पैसे घट किया इन्होंने 50,000 करोड़ का इन्होंने बोझ बन लगे अपने पंजाब से जून के महीने इन्हों तो किस्त नहीं मुड़नी ब्याज 3,00,000 करोड़ का ब्याज वेख लो कि बनता आज सेठ साहब बैठे मैं पता होगा 1 करोड़ लख का ही ब्याज का मान आता 3,00,000 करोड़ का इन्हों तो ब्याज नहीं मोड़ा जाता तो इन्हों ने ब्याज नहीं मोड़ना तो सेंटर ने GST रोक लेनी है
जो सेंटर ने देने पैसे रुक रहे हैं तो उन्होंने तो लेना जी 31,000 करोड़ रुपया जो सीसी लिमिट सी अकाली दल खा गए वटता जी बादल लंबी के सड़क पाया सीमेंट दिन फरण धमका पिछों जान लगे की करके 31,000 करोड़ रुपये लिख के दे गए सने व्याज असं वापस करा 31,000 करोड़ का वह कर्जे ऐड हो गया हूँ चलो जे प्रधानमंत्री इतने आया से आ जाने देना से प्रोग्राम कुछ देख ही जाना से वोट पाने का छोटा अपनी मर्जी आनी या नहीं पानी पर ए उम्मीद सी भी जे जो 3 लाख करोड़ रुपया ना जे सेंटर घट तो बड़ा अद्धा भी इस माफ करो तो पंजाब पैर जो सकता नहीं जिन्हें मर्जी कहते 1,000 रुपया देवे 2,000 दो कितों देंगे इन्होंने तनखा नहीं दिखाई जाएगी सेंटर पैसा देगा इतने जगह इंडस्ट्री वेखो तुम बड़ी इंडस्ट्री लग गई हिमाचल च लग गई है उत्तर जे कड़के च लग गई है इतने टैक्स फ्री जोन बनूगा फैक्ट्रिया लगनगियां एक फैक्ट्री वही लगती ना वो 20 छोटिया लग गई जे अनइंप्लॉयमेंट दूर होगी अगर दिन में 4 पैसे दिए जाए यह जो कम देने नौकरी का मैं कह जाना बीबी कह दूगी लो जी 2 लाख मुंडा भर्ती 2 लाख की होजूगा है 4 मुंडे एक घर फिरते हैं ये आप अपना काम कोई करे फिर जाके तरक्की होगी पंजाब की तो मैं थोड़ा सारे बहुत बहुत धन्यवाद करना थोड़ा मेरे सिर पर बहुत सहना है तो सारे शहर वासियों के जिन्हें अच्छे वही गिनती में सारे शहर से बीजेपी के वर्कर के होर सारे प्रेमी आए हैं सारे का बहुत बहुत धन्यवाद प्रदीप सिंह प्रदीप सिंगला जी एक मिनट वास्ते आओ सारे हाथ खड़े करके रज के वज के बीबी जी ने विश्वास दवाइए कि यह सीट असी अपनी वोट तो पावे नाल अपने नाल घट्टो घट 10-10 बंद की वोट और उन्होंने कहोगे अगे 10-10 बंद की वोट श्रोमणी अकाली दल भाजपा के उम्मीदवार पंजाब लोग कांग्रेस के उम्मीदवार बीबी पंचजीत कौर गुलशन जी को पावे और असि सारे रच के विश्वास दवाइए बोले सोनिहाल जय श्री राम भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद जी सारे का बहुत बहुत धन्यवाद।